अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रीबिल्डिंग माय ब्रांड डे 7। सुबह का आगाज़ मेरा जिम से हुआ। जिम से आके फिर मैंने अपने मैसेजेस चेक किए, अगर मुझे कोई ऑर्डर आया हो तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे 2 ऑर्डर आए हुए थे। सबसे पहला जो ऑर्डर था वो मेरी कल की वीडियो पे था, जो बैंगल्स और झुमकी भी थी। एक बहन ने अपनी 2 भाभियों के लिए ऑर्डर किए थे, तो 2 डिफरेंट कलर उन्होंने मंगाए थे, एक रेड और एक ग्रीन कलर था। उसके अलावा जो तुम्हारा दूसरा ऑर्डर था वो एक स्टेनलेस स्टील की चेन और साथ इयररिंग्स थे। अगर आप भी गिफ्ट कस्टमाइज़ करवाना चाहते हैं अपने बजट के अकॉर्डिंग, तो हमें कांटेक्ट करने के लिए आपको फ़ेसबुक, व्हाट्सएप या टिकटॉक पे करना पड़ेगा, क्योंकि अभी हमारी वेबसाइट लाइव नहीं हुई। वेबसाइट इंशाल्लाह हमारी जल्द लाइव हो जाएगी। अगर आप भी स्मॉल बिज़नेस रीबिल्ड कर रहे हैं तो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं, और अगर मेरे स्मॉल बिज़नेस की रियल जर्नी देखना चाहते हैं तो मुझे फॉलो करें।